किसी मरते हुए इंसानों को जिंदा करने की क्षमता रखने वाला मशीन कोई और नहीं वेंटिलेटर ही है। इसे 20वीं सदी का सबसे बड़ा इन्वेंशन भी माना जाता है। वेंटिलेटर को ब्रीदिंग मशीन या रेस्पिरेटर या मैकेनिकल वेंटिलेटर भी कहा जाता है। किसी दुर्घटना में क्रिटिकल रूप से घायल होने के बाद या फिर सर्जरी के दौरान या किसी फेफड़े की बीमारी होने की वजह से जब इंसान खुद के बल पर सांस नहीं ले पाता, तब ऐसी स्थिति में यह मशीन काम आती है। यह मशीन फ्रेश ऑक्सीजन को हाई प्रेशर के साथ फेफड़ों तक पहुंचाती है और वहां से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालती है। हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त कौशल और आप देख रहे हो फैक्ट्स डिगर। तो आइए जानते हैं वेंटिलेटर काम कैसे करते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं, पुराने टाइम में किस तरह के वेंटिलेटर हुआ करते थे और तो और ये इतने कॉस्टली होते क्यों हैं। इन सभी चीज़ों को हम इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि वेंटिलेटर से जुड़ी एक भी चीज़ मिस ना हो। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना और अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक कर देना। ऐसे ही काम के फैक्ट सीखते रहने के लिए नीचे दिख रहे सब्सक्राइब बटन और बगल के ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलना। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे, कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड पेशेंट में भी श्वास संबंधी समस्याएं आती है, क्योंकि फेफड़ों में पानी और म्यूकस जमा हो जाने की वजह से फेफड़े सही ढंग से फूल नहीं पाते। लगभग 5% कोरोना पेशेंट को ठीक से सांस लेने के लिए वेंटिलेटर की आवश्यकता होती है। भारत में अभी लगभग 40,000 के आसपास वर्किंग वेंटिलेटर्स हैं और एक नज़र में यह संख्या कोरोना से लड़ने के लिए अपर्याप्त लगती है। लेकिन हम इस चीज़ से भी इनकार नहीं कर सकते कि आज तक किसी भी देश ने नहीं सोचा होगा इतने बड़े पैमाने पर वह भी एक साथ इतने वेंटिलेटर्स की जरूरत आन पड़ेगी। एक साधारण स्तर का वेंटिलेटर की कीमत लगभग 5 लाख रुपए के आसपास होती है। वहीं अगर विदेशी कंपनियों के हाईटेक फुली ऑटोमेटेड वेंटिलेटर्स की बात करें तो वह बढ़कर लगभग 7 लाख से 12 लाख तक पहुंच जाती है। ऊपर से इन वेंटिलेटर्स के मेंटेनेंस और सर्विसिंग पर अलग से खर्चा उठाना पड़ता है। चूँकि ये वेंटिलेटर्स लाइफ सेविंग इक्विपमेंट है, इसलिए इनको बेहद कड़ी निर्माण प्रक्रिया से गुजरना होता है। किसी भी गलती की कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी जाती, क्योंकि हॉस्पिटल में जरा सा भी मैकेनिकल या सॉफ्टवेयर एरर की वजह से ऑक्सीजन सप्लाई में कमी या वृद्धि किसी अच्छे खासे पेशेंट की जान ले सकती है। इसलिए इन उपकरणों में बेहद हाई क्वालिटी का पार्ट्स लगाया जाता है जो इसे और कॉस्टली बनाते हैं। यही वजह है कि वेंटिलेटर्स बड़े बड़े अस्पतालों में ही देखने को मिलते हैं और तो और ये अस्पताल अपने मरीजों से वेंटिलेटर के लिए प्रतिदिन के हिसाब से 3,000 रुपए से 10,000 रुपए की मोटी रकम वसूलते हैं। वेंटिलेटर्स की कार्य प्रणाली की बात करें तो वेंटिलेटर एक ट्यूब के माध्यम से रोगी से जुड़ा होता है। आमतौर पर यह ट्यूब रोगी के मुंह या नाक के जरिए घुसाया जाता है, फिर गले में श्वास नली तक लाकर फिक्स कर दिया जाता है। इसे एंडोट्रैकियल इंट्यूबेशन कहते हैं। लेकिन जब कभी भी किसी रोगी को आईसीयू में लंबे समय तक वेंटिलेशन की जरूरत होती है, तब सबसे पहले सर्जरी के द्वारा गले में ट्रैकिया यानी कि श्वास नली के पास बाहर से छेद किया जाता है। फिर इस छेद के जरिए वेंटिलेशन ट्यूब को फिक्स कर दिया जाता है और यह तरीका बायोलॉजी में ट्रैकियोस्टोमी कहलाता है। चूँकि इन दोनों तरीकों में वेंटिलेशन ट्यूब को गले के श्वास नली तक अंदर घुसाया जाता है, इसलिए इन्हें इन्वेसिव वेंटिलेशन कहते हैं। इसके विपरीत एक दूसरा टाइप भी है वेंटिलेशन का, जिसे नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन कहा जाता है, जिसमें बस नाक और मुंह पर मास्क फिक्स कर दिया जाता है और यहीं से फेफड़ों तक ऑक्सीजन की सप्लाई की जाती है। हालांकि इसमें उतना प्रेशर जनरेट नहीं हो पाता, इसलिए क्रिटिकल स्टेज के बजाय साधारण श्वास संबंधी समस्याओं के दौरान घरेलू स्तर पर इस्तेमाल ज़्यादा होता है। अगर हम मैकेनिकल वेंटिलेटर के इतिहास की बात करें तो सबसे पहले वेंटिलेटर 1929 में देखने को मिला था। उस समय पाई जाने वाली वेंटिलेटर का आकार बहुत बड़ा हुआ करता था और इनके काम करने के तरीके भी बेहद अजीब थे। इनमें होता यह था कि श्वास समस्या से पीड़ित रोगी को गर्दन से नीचे के पूरे शरीर को एक वैक्यूम टाइट मेटेलिक चैम्बर के अंदर रखा जाता था और बाहर लगे मशीन से चैम्बर के अंदर के प्रेशर को कम या ज़्यादा करके फेफड़ों पर दबाव डाला जाता था। इसलिए इसे फुल बॉडी वेंटिलेटर या आयरन लंग भी कहा जाता था। लेकिन इनमें समस्या यह था कि दबाव सिर्फ फेफड़ों पर ना पड़ के पूरे शरीर पर पड़ता था, जिसकी वजह से शरीर के बाकी अंग जैसे हार्ट, किडनी को काफ़ी नुकसान पहुंचता था। और तो और इस चैम्बर में मरीजों को ज़्यादा देर तक रखा भी नहीं जा सकता था। लेकिन 1940 और 50 के दशक के आसपास जैसे ही पोलियो ने पूरी दुनिया को जकड़ लिया, तब एक ऐसे मॉडर्न वेंटिलेटर की जरूरत पड़ी जो इस पुराने वेंटिलेटर के सभी समस्याओं को खत्म कर सके।
कहते हैं ना, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। ठीक वैसा ही हुआ। पोलियो से पैरालाइज्ड हो चुके मरीजों के ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले मॉडर्न वेंटिलेटर का डेवलपमेंट इसी समय हुआ, जो धीरे धीरे और विकसित होते गए और आए दिन नए नए फीचर भी जुड़ते गए। ऐसा नहीं है कि आज जो हमारे पास वेंटिलेटर हैं उनमें कोई समस्या नहीं है। आज के समय में किसी व्यक्ति के वेंटिलेटर पर होने की सबसे गंभीर और सामान्य जोखिमों में से एक है निमोनिया। रोगी के श्वास नली में रखी ट्यूब के माध्यम से बैक्टीरिया उनके फेफड़ों में डायरेक्ट आसानी से प्रवेश कर सकते हैं। नतीजतन ऐसे रोगी में वेंटिलेटर से जुड़ा निमोनिया होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। और तो और वेंटिलेटर रोगी के लिए खांसना और भी मुश्किल बना देता है। खांसी जो होती है वो हमारे फेफड़ों में फंसे कणों को साफ करने में मदद करती है। अगर एक कण साफ नहीं हो तो संक्रमण कर सकते हैं। वेंटिलेटर का एक अन्य जोखिम फेफड़ों की क्षति भी है। लगातार एयर प्रेशर की वजह से फेफड़ों के फेल होने की संभावना बनी रहती है और लंबे समय तक वेंटिलेटर के इस्तेमाल से फेफड़ों के भीतरी दीवारों से हवा रिस कर फेफड़ों और छाती के बीच की जगह में जमा होते जाते हैं, जिससे मरीज की छाती में दर्द शुरू हो जाता है। इन छोटी मोटी समस्याओं के बावजूद वेंटिलेटर आज दुनिया में लाखों लोगों की जिंदगी प्रतिदिन बचा रही है। उम्मीद है जल्द ही इन समस्याओं से हम निजात पा लेंगे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वेंटिलेटर से संबंधित सारे चीज़ें कवर हो गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स तक शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि वह भी इन चीज़ों को अच्छे ढंग से समझ सके। मेरे वीडियो को अपना कीमती समय देने के लिए आपका धन्यवाद।